नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका अपना चैनल A to Z रिपेयरिंग में। दोस्तों ये सैमसंग का B313E मॉडल है और ये डेड आया हुआ है मेरे पास। तो इसको मैं एक बार आपको चेक करके दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं ये मोबाइल हमारा डेड है और इसका बैटरी को भी एक बार चेक करके दिखा देता हूँ। इसका बैटरी जो है चार्ज है 3.6 वोल्ट है। तो इतना में मोबाइल हमारा ऑन हो जाना चाहिए। तो ऑन नहीं हो रहा है, तो चलिए देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो एक बार इसका शॉर्टिंग को चेक कर लेते हैं। तो मोबाइल में शॉर्टिंग भी नहीं है। तो दोस्तों आई थिंक ये वाटर डैमेज लग रहा है, क्योंकि इसका चार्जिंग सॉकेट पे जो है बहुत सारा डस्ट जमा है, यानी कि जो पानी से शॉर्ट होने के बाद में जिस तरह से वाइट हो जाता है उस तरह से जमा हुआ है। मैं कैमरा को जूम करके दिखाता हूँ, देख सकते हैं। और इधर आईसी सेक्शन में किसी भी तरह का कोई वाटर डैमेज नहीं नज़र आ रहा है। सिर्फ ये चार्जिंग सॉकेट पे वाटर डैमेज लग रहा है। तो ये चार्जिंग सॉकेट को सबसे पहले खोल लेते हैं और ये सॉकेट को खोलने के बाद में चेक करते हैं कि आगे क्या दिक्कत है। तो दोस्तों देख सकते हैं कि मैंने
कोई वीडियो को एडिटिंग वगैरह नहीं किया हूँ। ये सॉकेट को साफ़ करने के बाद में जब मैं इसको ऑन कर रहा हूँ तो ये मोबाइल ऑन हो चुका है। तो अभी मैं इसमें नया सॉकेट लगाने वाला हूँ चार्जिंग के लिए। तो ये हमारा सॉकेट से प्रॉब्लम था, तो अभी मैं इसका सॉकेट को भी मैं लगा देता हूँ। तो दोस्तों ये सॉकेट इसमें कैसे लगाते हैं इसका वीडियो ऑलरेडी हमारे चैनल पे अपलोड है, तो वो वीडियो आप नहीं देखे होंगे तो वो वीडियो देख लें। आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, और दोस्तों जानकारी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।